तो जाना है ना 6 बजे। तुम्हारा कोई काम है? काम तो वो नहीं होता है कि घरों की कोई इंजन रेडी कहाँ है? इंजन तो चाल लिया, बंद रहेगी अभी पे। जॉन बारिया मिलना ना आगे पूरी आड़े आधे बदलो रेट तो अबे मैं कालपुर से जाऊँगा 10 रेट दूँगा कालपुर से जाऊँगा लॉन्च चालू है बताओ बता दे रेट की कौन रेट चालू चल नीचे नलम दन पर तो चाह नहीं हो तो नलम तो बॉर्डर आए ना